बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लिम्समकुम आज की वीडियो में आपको बताएंगे ख़वा रोज़ों में इबादत कैसे करें यानी ख़वान रमज़ान में किस तरह काम के साथ साथ इबादत के लिए वक्त निकाल सकती हैं रमज़ानुल मुबारक मुकदस महीना है जिसमें हर कोई चाहता है कि वो ज्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत में सर्फ करे जिसके लिए लोग अपनी दिगर जरूरियात को तर्क कर देते हैं मगर खातन रमजान मुबारक में भी इबादत पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाती हैं और इनका ज्यादा वक्त किचन और घर की जिम्मेदारियों की नज़र हो जाता है लेकिन खातन भी अपनी इबादत के लिए कुछ वक्त इस तरह से निकाल सकती हैं शहरी बनाने में जल्दी करें और शहरी के काम से फारिग होने के बाद आप आधा घंटा अपनी इबादत वगैरह के लिए मुख्त कर लें इसमें नमाज कुरान और तस्वीर का दुरानिया खुद तय कर लें जोहर से एक घंटा कबल आपके पास अच्छा वक्त होता है इसमें भी आपदत के लिए खासा वक्त निकाल सकती हैं फिर जहर की नमाज के बाद अफतारी से कबल के जो जरूरी काम हैं वो कर लें और कुछ देर आराम भी कर लें असर की नमाज वक्त पर अदा कर लें और अफतारी के काम मुकम्मल करके अफ़तारी से पहले आप 10 से 15 मिनट निकाल कर तस्बीहात वगैरह पढ़ सकती हैं अफतार के तकरीबन एक घंटा बाद तमाम कामों से फारिग होकर इस वक्त कुरान की तलावत के लिए कुछ वक्त निकाल सकती हैं ईशा की नमाज के बाद सोने से कबिल आप कुछ वक्त तस्वीर वगैरह पढ़ सकती हैं किसी भी काम को करने के लिए वक्त नहीं मिलता लेकिन काम करने के लिए खुद वक्त निकालना पड़ता है लिहाजा आप अपनी तमाम तर जिम्मेदारियों के साथ साथ इबादत के लिए दिन भर में वक्फा वक्फा से कुछ वक्त निकाल लें जो कि बहुत जरूरी है लिहाजा वक्त की पाबंदी का खास ख्याल रखें उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो अपने रिलेटिव को व्हाट्सएप इंस्टाग्राम फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आंदा भी ऐसी वीडियोज़ आपको मिलती रहें अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़